नारी जीवन पर स्वरचित कविताओं का संग्रह लेकर मैं आपके समक्ष आज प्रस्तुत हुई हूँ। जब भी किसी घर में बेटी का जन्म होता है तो उसकी खुशी के लिए मैंने कुछ जो कविता को रूप दिया है वो कुछ इस तरह है। नन्ही सी कली जब अंगना मेरे खिली थी, उसकी किलकारियों से गूंजी मेरे जीवन की हर घड़ी थी। भूल कर प्रसव पीड़ा मैं देख उसे मुस्कुरा उठी, गोद में उठाकर उसे माथा उसका चूम उठी। काला टीका लगाकर नज़र उसकी उतार दी, ढेरों आशीष और दुआएं मैंने उस पर वार दी। मेरे सूने जीवन में उसने मेरे सूने जीवन में उसने मुस्कान अपनी बिखेर दी, दामन में खुशियाँ भरकर उसने ज़िंदगी मेरी संवार दी। नन्हे नन्हे कदमों से आज नन्हे नन्हे कदमों से आज लक्ष्मी मेरे घर आई है। भाग्य मेरे सौभाग्य हुए जो बिटिया मेरे घर आई है। एक बेटी के जन्म पर जो मेरे भाव थे वो मैंने कुछ इस तरह से प्रस्तुत किए। जब भी घर में बिटिया का जन्म होता है तो माँ और बापूजी बहुत ही भावुक हो जाती हैं और उसकी विदाई के बारे में उसी पल सोचने लग जाते हैं। तो उसी को मैंने अपनी रचना में इस तरह से संजोया है। बाबुल की अंगना में बन के बहार आई, बाबुल की अंगना में बन के बहार आई, खुशी बन के अंगना में आज लाड़ो चहचहाई। सलोनी सी सूरत उसकी अपनी माँ की परछाई, पापा के दिल में छवि उसकी समाई। गूंजेगी एक दिन फिर अंगने में शहनाई, होगी एक दिन फिर शहजादे से सगाई। बनकर दुल्हनिया साजन की सजन संग जाएगी, प्रीत की डोर से बंध लाड़ों पर आई हो जाएगी। सोच सोच बाबुल की आंखें भर आई, जग की यही रीत जो सबने निभाई, जग की यही रीत है जो सबने निभाई। माँ एक ऐसा शब्द है जिसकी शब्दों में तारीफ़ नहीं की जा सकती, जिसके लिए सारे शब्द कम पड़ जाएंगे। और वो माँ अपने बच्चे का किस तरह ख्याल रखती है, उसको कुछ मैंने इस तरह से अपनी पंक्तियों में रचा है। लाख मुश्किलें आएं पर हार नहीं मानती, लाख मुश्किलें आएं पर हार नहीं मानती, अपने हृदय के टुकड़े को सजाती संवारती। अपने बच्चे की फरमाइश को हर हाल में पूरा कर देती, पैसे हों या ना हों पर बच्चे का दिल रख लेती। माँ वो है जो गरीब नहीं होती, माँ वो है जो गरीब नहीं होती। अपने पढ़े लिखे बेटे की हर मुश्किल आसान कर देती, अपने पढ़े लिखे बेटे की हर मुश्किल आसान कर देती, अपने तजुर्बे और प्यार से बिन कहे दिल की पढ़ लेती। माँ वो है जो अनपढ़ नहीं होती, माँ वो है जो अनपढ़ नहीं होती। दुनिया की तमाम दौलत की चमक, दुनिया की तमाम दौलत की चमक उसके प्यार के आगे फीकी है। अनकंडीशनल प्यार की मूरत केवल माँ ही तो होती है। माँ वो है जिसकी चमक हीरे जैसी होती है, माँ वो है जिसकी चमक हीरे जैसी होती है। बुरी नज़र से बचाने के लिए बुरी नज़र से बचाने के लिए काला टीका लगाती तो कभी नज़र उतारती। निंदिया न आने पर निंदिया न आने पर गोदी में सिर रख कर लोलियाँ सुनाती। माँ वो है जो हर मर्ज की दवा होती है, माँ वो है जो हर मर्ज की दवा होती है। वो बच्चे बहुत ही खुश नसीब होते हैं जिनके सर पर माँ का हाथ होता है। तो उसी माँ की दुआओं को मैंने कुछ इस तरह से शब्दों में अपनी रचना में पिरोया है। भूल जाऊं सारे दुख दर्द इस जहाँ के, भूल जाऊं सारे दुख दर्द इस जहाँ के, उसकी एक मुस्कान ही काफ़ी है। दिल में उठ रहे तूफ़ानों की शांति के लिए बस उसका आलिंगन ही काफ़ी है। मस्तक पर उभरी सिलवटों की स्त्री के लिए, मस्तक पर उभरी सिलवटों की स्त्री के लिए उसके कोमल हाथों का स्पर्श ही काफ़ी है। सही और गलत में फ़र्क समझाने के लिए बस उसकी एक डांट ही काफ़ी है। चोट लग जाए जो गिरने पर चोट लग जाए जो गिरने पर तो उसकी फूंक ही काफ़ी है। खुशियों की बरसात करने के लिए बस उसका साथ ही काफ़ी है। आँखों से अगर रूठे निंदिया रानी आँखों से रूठी निंदिया रानी के लिए उसकी मीठी मीठी लोरी ही काफ़ी है। बड़ी से बड़ी मुश्किल उबारने के लिए बड़ी से बड़ी मुश्किल से उबारने के लिए मेरी माँ की दुआ ही काफ़ी है, मेरी माँ की दुआ ही काफ़ी है। जब भी थक हार कर कोई बच्चा घर पर लौटता है तो माँ का सबसे पहला सवाल होता है, तुमने खाना खाया कि नहीं। तो ऐसी बात को मैंने कुछ शब्दों में पिरोया है और साथ ही मैं बच्चों से गुजारिश करना चाहूँगी कि वो माँ जितने प्यार से हमें खाना बना के खिलाती है उसके हाथ के खाने की तारीफ़ भी किया करें। नाश्ते में समोसा
खाने में छोले भटूरे, नाश्ते में समोसा, खाने में छोले भटूरे, तुम जो कहो खाने में बना दूँ। मेहनत लगेगी बहुत पर तुम फ़िक्र ना करना, माँ के हाथ के खाने की बस थोड़ी तारीफ़ कर देना। अगर लगे नमक कम तो थोड़ा मिला लेना, अगर लगे नमक कम थोड़ा तो मिला लेना, अगर लगे ज़्यादा तो भी नखरे मत दिखाना। नमक की थोड़ी ऊंच नीच तुम सह लेना, पर अपनी माँ का दिल तुम रख लेना, पर अपनी माँ का दिल तुम रख लेना। तारीफ़ में अपनी माँ की ये लाइन और जोड़ देना, तारीफ़ में अपनी माँ की ये लाइन और जोड़ देना। सबसे अच्छी मेरी माँ के हाथों का स्वाद कहकर माँ का दिल तुम जीत लेना, माँ का दिल तुम जीत लेना। तुम्हारी इस तारीफ़ से वो रोम रोम खिल जाएगी, तुम्हारी इस तारीफ़ से वो रोम रोम खिल जाएगी। घंटों लगे बनाने में वो ये भी भूल जाएगी। शाम को फिर पास आकर चुपके से दोहराएगी, शाम को फिर पास आकर चुपके से दोहराएगी। डिनर में क्या खाओगे तुम, फरमाइश से तुम्हारी फिर वो बनाएगी, फरमाइश से तुम्हारी फिर वो बनाएगी। बच्चे बहुत ही नादान होते हैं। वो बचपन में हमेशा सोचते रहते हैं कि जल्दी से हम मम्मी की तरह बड़े हो जाएं और उनकी तरह आज़ाद रहें। तो कुछ इस तरह से मैंने इसको रचना को रचा है। ख्वाहिश थी बचपन में, ख्वाहिश थी बचपन में जल्दी से बड़ी मैं हो जाऊं, पढ़ाई की इस झंझट से जल्दी मुक्त मैं हो जाऊं, मम्मी की तरह सब पर हुक्म मैं अपना चलाऊं, जल्दी से निपटा कर काम फ़ोन पर मैं घंटों बतियाऊं, पेपर की टेंशन से दूर रात को जल्दी मैं सो जाऊं, मन करे तो बनाऊं खाना नहीं तो बाजार से खाना मैं मंगवाऊं, किटी पार्टी सैर सपाटे पर जाकर अपना मैं दिल बहलाऊं, किटी पार्टी सैर सपाटे पर जाकर अपना दिल मैं बहलाऊं, मम्मी पापा की रोक टोक से जल्दी से आज़ाद मैं हो जाऊं। क्या पता था मुझको ऐसा, क्या पता था मुझको ऐसा, खुशी के पीछे राज था गहरा, बचपन तो आज़ाद था मेरा, लग गया अब बंदिशों का पहरा, लग गया अब बंदिशों का पहरा। माँ ही है जिससे मायके की शान होती हैं, और माँ ही ऐसी है जो रोज़ रोज़ फ़ोन करके कहती है कि कब आएगी कब आएगी। उन्हीं पंक्तियों को मैंने अपनी रचना में कुछ इस तरह से रचा है। बहुत दिन हो गए, बहुत दिन हो गए फ़ोन पर रोज़ रोज़ ऐसा कहने वाली, बहुत दिन हो गए फ़ोन पर रोज़ रोज़ ऐसा कहने वाली, कोई और नहीं वो तो है मेरे बच्चों की नानी, कोई और नहीं वो तो है मेरे बच्चों की नानी। कैसे समझाऊं उनको, कैसे समझाऊं उनको, घर गृहस्थी में उलझी हूँ, बार बार बन मानकर खुद को समझाना पड़ता है, मायके जाने की इच्छा का अक्सर गला दबाना पड़ता है, अक्सर गला दबाना पड़ता है। लाख बहाने लगाने पर भी, लाख बहाने लगाने पर भी बात वही दोहराती हैं, कल नहीं आई तो कल आ जाना की रट रोज़ लगाती हैं, की रट रोज़ लगाती हैं। उनकी इस आदत से, उनकी इस आदत से आँख मेरी भर आती है, आँख मेरी भर आती है, आस लगाए मेरी माँ की फ़ोन की घंटी फिर बजाती है, फ़ोन की घंटी फिर बजाती है। प्रोग्राम बनाती हूँ आने का, प्रोग्राम बनाती हूँ आने का, बार बार यही कहती हूँ, बार बार यही कहती हूँ, जल्दी आऊँगी कहने का धीरज उन्हें बनाती हूँ, धीरज उन्हें बनाती हूँ, धीरज उन्हें बनाती हूँ। माँ तो बस माँ होती है, ना कुछ खाने की सुध, ना कुछ पाने की चाहत, नन्हे नन्हे प्यारे प्यारे बच्चों की मुस्कुराहट से ही मिलती राहत। जिम्मेदारियों के चक्रव्यूह में फंसी, कर्तव्य पथ पर डटकर खड़ी, कोशिश हर पल उसकी यही, परवरिश में न रह जाए कोई त्रुटि। बच्चों के इर्द गिर्द ही, बच्चों के इर्द गिर्द ही दुनिया सिमट कर रह जाती है, ममता के पिंजरे में कैद अस्तित्व ही अपना भूल जाती है, अस्तित्व ही अपना भूल जाती है। न पूछो कितने आंधी तूफानों से, न पूछो कितने आंधी तूफानों से कश्ती को पार लगाती है, कभी काली कभी दुर्गा बन बारंबार मुसीबत से उबारती है, बारंबार मुसीबत से उबारती है। अनपढ़ हो चाहे पढ़ी लिखी, माँ तो बस माँ होती है, बच्चों की हर खुशी में ही वो अपनी खुशियाँ पाती है, अपनी खुशियाँ पाती। जो माँ बच्चों पर अपना सब कुछ वार देती है, जब वही माँ बूढ़ी हो जाती है तो उसकी जो इच्छा होती है वो कुछ इस तरह से है। अभिलाषा उन बूढ़ी आँखों की, अभिलाषा उन बूढ़ी आँखों की, संतान में जिसके बसते हैं प्राण, संतान में जिसके बसते हैं प्राण, अपने जीवन के यौवन को, अपने जीवन के यौवन को निस्वार्थ भाव से कर देते वार। अब चाह नहीं धन दौलत की, अब चाह नहीं धन दौलत की, अमूल्य समय से दो पल तू निकाल, सिर अपना गोदी में रख कर, सिर अपना गोदी में रख कर बतला दे अपने दिल का हाल, बतला दे अपने दिल का हाल। वाणी से हृदय को मेरे,
वाणी से हृदय को मेरे जीर्ण शीर्ण न कर देना। सम्मान के भूख की चाह को सम्मान तुम सदा ही तुम करना, सम्मान सदा ही तुम करना। कुल का दीपक कुल का चिराग करे आजीवन प्रेम अनुराग। कुल का दीपक कुल का चिराग करे आजीवन प्रेम अनुराग। और भला क्या रब से मांगू, जो मिल जाए ऐसा अनुपम उपहार, जो मिल जाए ऐसा अनुपम उपहार। बुढ़ापे में बीमार लाचार नारी जब बिस्तर में पड़ी है, तब वो अपनी भावनाओं को इस तरह से कुछ व्यक्त करती है। विदाई के वक्त माँ ने सिखाया, विदाई के वक्त माँ ने सिखाया, आज से ससुराल ही तेरा घर है और पर है। उनकी इस बात को मैंने उनकी इस बात को मैंने गांठ बांध लिया। हर पल मैंने खुशी खुशी उन पर ही वार दिया। लड़ जाती थी मुश्किलों से, लड़ जाती थी मुश्किलों से, आज ना फर्श पर आने दी। छोटी मोटी बीमारियों को करने नहीं दी मनमानी थी, करने नहीं दी मनमानी थी। बीमारी से घिरी, बीमारी से घिरी, बिस्तर में जब आज पड़ी, बिस्तर में जब आज पड़ी, उम्र के इस पड़ाव में जब मुझे ज़रूरत थी मेरी बड़ी, जब तुझे ज़रूरत थी मेरी बड़ी। कैसे करूँ अब फ़र्ज में पूरा, कैसे करूँ अब फ़र्ज में पूरा, जब तन्ही मेरे साथ नहीं। बेबस लाचारी महसूस कर रही, चाह कर भी मैं नहीं कुछ कर रही, चाह कर भी मैं नहीं कुछ कर रही। खो बैठी सुध-बुध अपनी, खो बैठी सुध-बुध अपनी, पर फ़र्ज अभी भी याद है, पर फ़र्ज अभी भी याद है। अपनी माँ की सीख का, अपनी माँ की सीख का मुझे हर शब्द अभी भी याद है, मुझे हर शब्द अभी भी याद है, मुझे हर शब्द अभी भी याद है।